एक पैन में गेहूँ का आटा लेंगे, एक कप, आधा कप सूजी, थोड़ा सा बेकिंग पाउडर, पानी डाल के अच्छे से टाइट का आटा गूँथ लेंगे। हमारा आटा लग गया। अब इसको हम गीले कपड़े से आधे घंटे के लिए ढककर रख देंगे। आधे घंटे बाद इसको अच्छे से तोड़ेंगे, एक साइड ढाबे से गोल गोल बेल लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी सारी पूरियाँ बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब एक उठाएंगे और गरम तेल में इसे फ्राई कर लेंगे। और ये ध्यान रखना कि तेल गरम नहीं होना चाहिए, इसे तेज आंच पर ही पकाना है ताकि ये फूले, नहीं तो ये पकड़ी बन जाती है इसकी। इसी तरह हम सारी गोलगप्पे सेक लेंगे अपने। हमारे गोलगप्पे बनकर तैयार हो चुके हैं सारे। अब इसके पानी में डाल के धनिया, पुदीना, अदरक, लहसुन, इमली का पानी, सादा पानी, काला नमक, लाल मिर्च पाउडर, अमचूर पाउडर, धनिया पाउडर, सफ़ेद नमक, बूंदी। तो देखिए हमारा पानी तैयार हो चुका है।